आज हम आपको एक ऐसे चमत्कारी पौधे के उस महत्वपूर्ण भाग के बारे में बताएंगे जिसके बारे में आपने शायद ही कहीं पढ़ा या सुना होगा। उस पौधे का नाम है बबूल, जिसका प्रत्येक अंग दवा है। इस पौधे का एक महत्वपूर्ण भाग होता है जिसे गोंद कहते हैं, जिसके फायदे आज का हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। बबूल की गोंद का प्रयोग करने से छाती मुलायम होती है। यह मैदा यानी अमाशय को शक्तिशाली बनाता है तथा आंतों को भी मजबूत बनाता है। यह सीने के दर्द को समाप्त करता है तथा गले की आवाज़ को साफ करता है। इसका प्रयोग फेफड़ों के लिए अत्यंत लाभकारी होता है। इसके छोटे छोटे टुकड़े घी, खोआ और चीनी के साथ भूनकर खाने से शरीर शक्तिशाली बन जाता है। बबूल का गोंद गर्मी के मौसम में एकत्रित किया जाता है। इसके तने में कहीं पर भी काट देने से जो सफ़ेद रंग का पदार्थ निकलता है उसे गोंद कहा जाता है। यह बाजार में किसी भी दुकान पर सहजता से मिल जाता है। सामान्यतः गोंद का सेवन 5 से 10 ग्राम तक किया जा सकता है। तो आइए जानते हैं इसके फायदों के बारे में और इसको कैसे इस्तेमाल करना है इसके बारे में। दोस्तों, कमर दर्द में बबूल की छाल, फली और गोंद बराबर मात्रा में लेकर पीस लें। 1 चम्मच की मात्रा में दिन भर 3 बार सेवन करने से एक दिन में 3 बार सेवन करने से कमर दर्द में आराम मिलता है। पानी में बबूल का गोंद घिसकर सिर पर लगाने से सिर का दर्द दूर हो जाता है। अगर मधुमेह से पीड़ित हैं तो 3 ग्राम बबूल के गोंद का चूर्ण पानी के साथ या गाय के दूध के साथ दिन में 3 बार रोजाना सेवन करने से मधुमेह के रोग में लाभ पहुंचता है। बबूल का गोंद मुंह में रखकर चूसने से खांसी ठीक हो जाती है। बबूल की गोंद को पानी में घोलकर शरीर के जले हुए भाग पर लगाने से जलन दूर हो जाती है। बबूल की गोंद को 3 ग्राम से लेकर 6 ग्राम की मात्रा में दिन में सुबह और शाम पीने से एक दिन में ही अतिसार में लाभ होने लगता है। बबूल की गोंद पानी में घोलकर पीने से अमाशय और आंतों के घाव तथा पीड़ा मिट जाती है। बबूल की गोंद को घी के साथ तलकर उसमें दुगनी चीनी मिला लेने से और इसे रोजाना 20 ग्राम की मात्रा में लेने से शक्ति में वृद्धि होती है। अगर बवासीर से पीड़ित हैं तो बबूल का गोंद, कहरवा, समई और गेरू 10-10 ग्राम लेकर पीसकर चूर्ण बना लें। इसके 1 से 2 ग्राम चूर्ण को गाय के दूध की छाछ में मिलाकर 2 से 3 सप्ताह तक पिएं। यह बादी बवासीर और खूनी बवासीर दोनों रोगों में लाभकारी है। तो दोस्तों, ये थे बबूल की गोंद के अनमोल फ़ायदे। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तो अपने दोस्तों मित्रों के साथ इसको शेयर ज़रूर कीजिए ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सके। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। आगे भी हम आपके लिए ऐसी ही स्वास्थ्यवर्धक जानकारी लेकर आते रहेंगे। तो जुड़े रहिए रेमेडी अपडेट्स के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।